सन 1919, अमृतसर जलिया बाग अप्रैल की दोपहर में बीस हजार मुसलमान हिंदू और सिख इकट्ठे हैं वसाखी का मेला भी है और एक इस्तेमारी काले कानून के खिलाफ एहतजाज भी ये कानून रोलेट एक्ट मार्च 1919 में पास होता है गांधी हड़ताल का ऐलान करते हैं मोहम्मद अली जना लिखते हैं जो हुकूमत ऐसा कानून पास करे वो अपने आप को महजब हुकूमत कहने का हक खो देती है और असम्बली से इस्तीफा दे देते हैं लाहौर की आवाम उठ खड़ी हुई है अनारकली हजारों एहतजाजियों से भरी हुई है अमृतसर के मारूफ लीडर सैफुद्दीन और सत्यापाल को गांधी के हमरा गिरफ्तार करके गायब कर दिया जाता है आखिरकार वसाखी के ही दिन अवामी इजमा पर पाबंदी लगा दी जाती है फिर भी जलिया वाला बाग में मौजूद आवाम मेला मनाने के साथ साथ इस इस्तेमारी तशद के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं जनरल डायर इज्तम पर नजर डालता है बच्चे बूढ़े जवान औरतें चारों तरफ से ऊंची दीवारों से घिरे हुए हैं डायर बाहर निकलने के तमाम रास्ते बंद करवा देता है फिर सिपाहियों को अपने ही हम वतनों पर अंधाधुन गोलियां चलाने का हुक्म देता है पंद्रह सौ लोग गोलियों से छली छी हो जाते हैं। सौ साल के बाद भी इस आम पर बरतानवी रियासत की तरफ से माफी या मुहासबे का नामो निशान नहीं तफ्तीश में जनरल डायर ने इकरार किया कि उसने सिपाहियों को तब तक फायर करने का हुक्म दिया जब तक उनकी गोलियां ख़त्म नहीं हो जाती और ये भी माना कि वो इंडियंस को सजा देना चाहता था बजाए इसके कि डायर को इस घिनल की सजा मिलती बरतानवी रियासत ने महज उसे अपने वाला बाग के, बाग के बाद बरतानवी इस्तेमारी निजाम हिल गया न सिर्फ गांधी जिना और नेहरू की जमहूरी सियासत एक नए बाब में दाखिल हुई बल्कि मुख्तलिफ इनकलाबी ग्रुप भी मुतहर हो गए जिनमें से बाज त थे नस्ल दर नस्ल उन लोगों के साथ क्या होता है जो इस हकीकत के इल्म के साथ रहते हैं कि उनके आबा वजदाद ने अपने ही लोगों का कत्ल किया था जब जबरीत के ऐसे वाकयात को तारीख के सफ़ों से उड़ा दिया जाए या उनकी संजीदगी को कम कर दिया जाए तो उसके नतज क्या हैं जब बरतानिया की जमहूर आवाम अपने इस्तेमारी माजी पर फख्र करती हो ये जाने बगैर कि इस माजी के हाथों पर कितना खून है तो उसके नतज क्या हैं जलियाँ वाला बाग एक ऐसा गहरा और मुनफरद सदमा है जो मुख्तलिफ इलाक़ों और नस्लों के लोगों को आज भी जोड़ता है